Assalamu alaikum friends, welcome to back my channel Kids Learning. Today we will talk about nature words, कुदरती अल्फाज। लगातार वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें और शेयर करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको इजीली मिल सके। चिली सर्द ठंडा। ब्लूमिंग शादाब तरोताज़ा। फ्लावरिंग गुलकारी फूल की रुत। क्रिस्प झरीदार। क्लीन एंड प्योर साफ शफाफ। डीपली ग्रीन गहरा सब्ज। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। मेरी वीडियो पसंद है तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।